आप सभी देखने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। IFN हिंदी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं पल्लवी और मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। ठंड का मौसम चल रहा है और हर जगह फ्रेश मेथी अवेलेबल है। आई एम प्रीटी श्योर मेरी तरह आपका भी मन करता होगा मेथी से कई सारी डिशेस बनाने का। इसीलिए हम आज आपके लिए लेके आए हैं मेथी के थेपले। चलिए शुरू करते हैं। मेथी थेपले बनाने के लिए हम इस बोल में सबसे पहले आटा डालेंगे और इसमें डालेंगे बेसन और दूसरे ड्राई स्पाइस पाउडर्स, थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च। मेथी थेपले में अजवाइन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, इसलिए अजवाइन। थोड़े से क्रंची टेस्ट के लिए सफ़ेद तिल के दाने, फ्लेवर के लिए हमारा किसा हुआ अदरक। थोड़ा सा मोइन भी डालेंगे, घी और हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक। अब हम इसे पहले अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी चॉप की हुई मेथी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दही, इसे भी अच्छे से मिला लीजिए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे को गूंद लेंगे। आटे को हमको बहुत नरम नहीं गूंदना है, थोड़ा सा और पानी। अब हम अपने आटे की छोटी छोटी लोई बना लेंगे, थोड़ा सा परथन लगा करके इसे बेल लेंगे। तवे पे डालने से पहले एक्स्ट्रा परथन को झाड़ लीजिए। अब बस इसे अब तवे पे डाल देंगे। इस साइड भी थोड़ा ऑयल लगाएंगे। तो जब ये चकत्ते पड़ जाएं ब्राउन कलर के, इसका मतलब हमारे थेपले रेडी हैं। चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हम अपना दूसरा थेपला भी पका लेंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारे गर्मा गर्म मेथी के थेपले। आप अपनी पूरी फैमिली के साथ इनका मज़ा उठा सकते हैं अपनी पसंद की अचार या चटनी के साथ। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IFN हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए।